Good morning, class. Today we are going to discuss about operating system. How operating system work? How many types of operating systems? What is the task of operating system? What is the responsibility as well as role of operating system? इन सारे चीजों के बारे में हम लोग बखूबी समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर कैसे ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम की क्या क्या जवाबदेही है. अंशु, लुक एट द बोर्ड, बोर्ड पे ध्यान से देखिए. और कॉपी में यू मस्ट राइट in your answer sheet, in your copy, what I have written on the board. मैं बोर्ड पे क्या लिखा हूँ उस सारी चीजों का आप, ठीक है, write down. Subject. ऑपरेटिंग सिस्टम. सब्जेक्ट क्या लिखें? ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, तो पहले ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में हम लोग लिखते हैं. ऑपरेटिंग सिस्टम के क्या क्या टास्क हैं, क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है. फर्स्ट points to be noted down. Points to be noted down about operating system. Points to be noted down about operating system. First point क्या होंगे? हम लोग points पर points लिखते हुए चलेंगे. operating system control on the entire hardware. किस पे काम करता है? फर्स्ट पॉइंट, इट इनेबल. बार बार ऑपरेटिंग सिस्टम लिखने की जरूरत नहीं है, इट से उसको हम लोग इंडिकेट कर देंगे एंड देन यू विल लर्न. इट इनेबल टू कंप्यूटर. इट इनेबल टू कंप्यूटर. कंप्यूटर क्या करता है? इनेबल सक्षम, इनेबल टू कंप्यूटर. It enables the computer for work properly. सही से काम करें, for work properly. Operating system बनाता है. Third point,
it enable to computer, it enable to computer for install of any application software. It enable to computer for install of any application software. Operating system is classified into following types. Operating system is classified into following types. Number one, we will write single user operating system. Single user operating system. फिर सेकेंड, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, थर्ड, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम. फोर्थ, मल्टी टास्किंग ऑपरेटिंग. कोई डाउट? operating system is designed in such a way here
where user can perform the user can perform the task smoothly. Operating system provides following features. Number one, system. Number one, first, system restore. System restore. Second, disk. System restore. Number two, disk defragmentation. Second is disk defragmentation. Third, data backup. Yes, you know, data backup. Fourth is data backup. Disk defragmentation, data backup. Data backup are there. Arrange file organization. File organization. That means ये सारी चीजें हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम इम्पोज होती है और इसे हम लोग डिस्कस करते हैं. राइट नाउ फाइल ऑर्गेनाइजेशन को हम लोग डायग्राम से समझने का प्रयास करेंगे. वी विल ट्राई by the next point, by the help of following diagram, we will try to understand. We will try to understand
they will try to understand, you will try to understand the concept of, you will try to understand the concept of operating system. ठीक है, बजाओ। यहाँ क्या होता है? कर्नल। सेकंड क्या होते हैं? सेल। अब हियर इस डायग्राम से क्या है, हर तरह का यूजर्स अलग अलग तरीके से आउट होगा। फर्स्ट डायग्राम जरूर बनाइए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। यूजर फर्स्ट, यस या नो? यूजर टू, यस या नो? यूजर थर्ड, यस या नो? फिर देन यूजर फोर, और यह यूजर यहां पे कर देंगे क्लास। That is user n, जो जाएंगे user n तक। कैसे? Let me will see, user n तक, user n। तो यहाँ पे क्या है क्लास, आप देखेंगे कैसे वर्क कर रहे हैं। ये यूजर वन गया, फिर ये देन इधर था, यूजर फिर देखिए देन बिजनेस सी, अब देखिए क्लास हियर वी विल सी यूजर वन, यूजर वन से किस पे गया? यूजर टू, यूजर थ्री, यूजर फोर, यूजर एन। दैट मींस दिस आर द पार्ट। अब इसमें कुछ और पॉइंट्स लिख लीजिए। ऑपरेटिंग सिस्टम यहीं पे पॉइंट मैं कर दे रहा हूँ, इसको इधर बॉक्स बना देता हूँ, आप इधर ऐड कर लेंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड्स टू टाइप्स
operating system provides two types. Operating system provides two types of interface. Operating system provides two types of interface. Operating system provides two types of interface. First, single user interface, यानी कि जिसे हम लोग बोलते हैं सिंगल इंटरफेस, यानी कि CUI. What we will speak, इसे क्या बोलेंगे? CUI. यह CUI क्या होता है? कमांड यूजर इंटरफेस. राइट डाउन, कमांड यूजर इंटरफेस. कमांड यूजर इंटरफेस जिसे आप एग्जांपल में, फॉर एग्जांपल डॉस क्या हमारा CUI लिस्ट है. और सेकेंड मल्टी यूजर इंटरफेस, तो इसे हम लोग डिस्कस करेंगे. इसे आपने लिख लिया क्या? कैन आई दिस? अच्छा, इतने पॉइंट्स तो आप लिख ही चुके हैं. सो राइट नाउ इसी डायग्राम को हटा के इसी के ऊपर मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना. ये इस साइड का इरेज कर दे, या उस साइड दोनों लिख चुके हैं, पूरे लिख दिए. अब क्या है क्लास, हम लोग इंटरफेस की बात कर रहे थे. व्हाट वी आर डिस्कसिंग? इंटरफेस. यानी कि क्या है? हियर वी विल सी ऑपरेटिंग सिस्टम provides two types of interface. चिको उस समय एडजस्ट नहीं हुआ था, फिर से लिखना पड़ा हूँ. सो हियर ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड्स टू टाइप्स ऑफ इंटरफेस. फर्स्ट single user interface. Second is second multi user interface. First single user interface, second multi user interface. By the help of following
by the help of following figure. By the help of following figure to understand, by the help of following figure we will understand, we will understand, we will understand the concept of, we will understand the concept of, we will understand the concept of interface. We will understand the concept of interface. Let me will see. Here you will see operating system interface. Operating system. जिसमें first and second. Here CUI that is command. इसको थोड़ा और स्पेस बढ़ा दीजिए क्योंकि स्पेस कमी है. CUI that is command user interface, command user, okay, and second is GUI graphical user interface. Graphical user interface. That is, this is the operating system interface. और फिर यहाँ पे फर्दर हम लोगों ने बताया भी था आपको टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम में जो डिस्कस किए थे. अब एक एक करके हम लोग हर इंटरफेस का एक एग्जाम्पल भी ले लेते हैं. हाँ, ऑपरेटिंग सिस्टम एग्जाम्पल इसे ऐसा करें हम लोग यहां पर लिखें ऑपरेटिंग सिस्टम का इंटरफेस एग्जांपल, है ना. वहां पे भी लिख सकते हैं. हाँ, यहीं पर लिखते हैं, यहीं पे इसी भी कर देते हैं. CUI में क्या हो जाएंगे, फर्स्ट डॉस DOS, फिर सेकेंड क्लास, दिस वन यूनिक्स, DOS, यूनिक्स. ये सभी किसके एग्जाम्पल है, जैसे दीज आर द CUI बेस्ट एग्जाम्पल. और GUI के क्या हो जाएंगे, लेट वी विल सी. विंडोज विंडोज यस या नो,
securities. Here Unix or here Linux. Here Linux. This is DOS and this is Unix and Windows में versions हो जाएंगे. Lot of versions. First Windows XP, Windows 7, etc. ये सभी किसके पार्ट है? These are the part of Windows. और Linux क्या आते हैं? Class mostly Ubuntu, UBANTU, Ubuntu, Fedora, Ubuntu आ जाएंगे लिनक्स में. ये सब क्या इसके वर्जन है? जैसे विंडोज का होता है ना, एक्सपी है, 7 है, 10 है, मिलेनियम है, सब अपना वर्जन, बट सभी तो प्रोडक्ट विंडोज के हैं ना. ठीक उसी तरह से लिनक्स के भी प्रोडक्ट है Ubuntu, Fedora और Fedora के बाद देन mostly Linux. That means these are the versions of the operating system. चाहे Ubuntu हो, चाहे Fedora हो, चाहे mostly Linux हो, ये सभी किसके पार्ट हैं? Linux के पार्ट. क्लियर है क्लास? तो आई थिंक आपको इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए. अब हम लोग का है टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसका हम लोग विल डिस्कस सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में एक एक करके जहां तक पॉइंट होता है लिखेंगे एंड देन वी विल डिस्कस. फर्स्ट पॉइंट, सिंगल टास्किंग. सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम. सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम. नोट डाउन. इन दिस ऑपरेटिंग सिस्टम, User can perform a single task at a time. User क्या कर सकता है इसमें? एक समय में केवल एक ही टास्क को परफॉर्म कर सकता है इसमें, सिंगल टास्क ऑपरेटिंग सिस्टम. इट इज वाइडली यूज्ड इन It is widely used in CUI based operating system. Yes, yeah, no?
डॉस यानी कि डिस, डॉस यानी डिस ऑपरेटिंग सिस्टम, डिस ऑपरेटिंग सिस्टम, डॉस यानी कि डिस ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ वेल सुटेड, इज अ वेल सुटेड, इज अ वेल सुटेड एग्जाम्पल, इज अ वेल सुटेड एग्जाम्पल ऑफ, एग्जाम्पल ऑफ सिंगल, एग्जाम्पल ऑफ सिंगल, एग्जाम्पल ऑफ सिंगल टास्किंग, सिंगल टास्किंग, सिंगल टास्किंग, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम। फिर थर्ड सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, सिंगल टास्किंग, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क, सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क बाय द हेल्प ऑफ, बाय द हेल्प ऑफ, बाय द हेल्प ऑफ डॉस कमांड। किसके थ्रू ये वर्क करता है? डॉस कमांड। फॉर एग्जाम्पल एमडी फाइल नेम या डायरेक्टरी नेम, ये क्या करेगा? मेक द डायरेक्टरी और मेक द फाइल, मेक डायरेक्टरी dir कमांड, dir लिस्ट ऑफ डायरेक्टरीज और सब डायरेक्टरी, लिस्ट ऑफ डायरेक्टरी, डायरेक्टरी लिस्ट ऑफ डायरेक्टरी और सब डायरेक्टरी, ये क्या करता है? डिस्प्ले यानी कि डिस्प्ले करता है, शो करता है कि डायरेक्टरीज कौन है और नहीं है। देन आरडी कमांड, ये क्या करेगा? ऑलरेडी आई हैव डिस्कस अबाउट ऑफ दिस, रिमूव डायरेक्टरी एंड ओके क्लास। सो आई थिंक आई हैव कंप्लीटेड द टॉपिक ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम के इंटरफेस क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम के टास्क क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम के इंटरफेस क्या है और हर इंटरफेस कितने तरह के होते हैं और ऑपरेटिंग सिस्टम के आर्किटेक्चर क्या है। तो क्लास हमने यहाँ पे सारे चीजों को डिस्कस किया और इसी श्रृंखला में, इसी क्रम में हम लोगों ने ऑलरेडी वी हैव डिस्कस सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम। इन नेक्स्ट क्लास, इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट मल्टीटास्किंग यानी कि टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे एंड
we will try to understand the concept of types of operating system. हर operating system का अपना एक specific zone होता है, specific task होता है, जिसके माध्यम से वो कार्यों को बखूबी अच्छे तरीके से करने का प्रयास करता है। जैसे अगर हम लोगों ने यहाँ पर here I have taken the example of a single tasking operating system like a DOS, तो कहने का तात्पर्य क्या हुआ? एक ऐसा कमांड, एक ऐसा इंटरफेस जिसमें हर काम किसके द्वारा संपन्न हो रहा है, किसके द्वारा संपन्न किया जा रहा है? कमांड के द्वारा। जैसे if you want to create the directory, यदि हम directory और folder create करना चाहते हैं तो हमें कौन सा कमांड लिखना होगा, यूज करना होगा? md कमांड। if we want to display the directory, so dir कमांड। if we want to remove the directory, so rt कमांड। that means in single tasking में क्या हो रहा था, सभी कार्य, all the activities, we are going to perform all the activities by the help of command. Okay class, so right now, thank you all of you, thank you so much.